हेलो एवरीवन। तो मैं गई थी वंदे भारत ट्रेन से वैष्णो देवी फ्रॉम दिल्ली टू कटरा एंड आई विल शो यू एवरीथिंग व्हाट आई ईट इन वंदे भारत। तो ट्रेन के स्टार्ट होते ही हमें कुछ मिली वाटर बॉटल्स, देन हमारा स्नैक्स आ गया था जिसमें था एक नमकीन और एक कचौड़ी थी गरम गरम जो टेस्ट में अच्छी थी। देन हमें मिला था एक फ्रूट जूस और एक चाय का प्रेमिक जिसको हमने गर्म पानी के साथ मिक्स करके पिया, तो उसका टेस्ट सोस होता है एवरेज था। देन कुछ देर में आता है हमारा डिनर जिसमें हमें मिलता है पनीर, कुछ राइस, देन एक दाल थी, सब्जी थी, रसगुल्ले थे, दही थे और 2 चपाती थी जिसका टेस्ट भी एवरेज था। सो डू लेट मी नो योर एक्सपीरियंस इन वंदे भारत इन कमेंट सेक्शन। थैंक यू एंड बाय।